दोस्तों सबसे पहले ये वाला साउंड सुनो। अब ये वाला साउंड सुनो। अब ये वाला साउंड सुनो। अब ये वाला साउंड सुनो। दोस्तों अपनी वीडियो वायरल करने के लिए इस तरह के साउंडों की आवश्यकता पड़ती है। इंस्टा पर, फेसबुक पर अगर आप कॉमेडी वीडियो बना रहे हैं तो इस तरह की साउंड की आवश्यकता आपको पड़ती है। कई बार इस तरह के साउंडों पर कॉपीराइट आ जाता है। तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूं जिस पर आप इस तरह के साउंडों को डाउनलोड कर सकते हैं बिना कॉपीराइट के। तो दोस्तों बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और दोस्तों अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो गुरु टेक को फॉलो ज़रूर कर लेना। तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र पर आ जाना है। दोस्तों क्रोम ब्राउज़र पर आने के बाद आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट्स और आपको गो पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहली वाली वेबसाइट जो खुलेगी आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इस वेबसाइट पर आपको हर तरह का साउंड इफेक्ट मिल जाएगा जिसकी आपको बहुत ही आवश्यकता होती है कॉमेडी वीडियो बनाने के लिए। तो जैसे कि मैं आपको प्ले कर कर दिखा रहा हूँ। पहला साउंड, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा। तो दोस्तों आप इन साउंड इफेक्ट को सुनकर समझ गए होंगे कि ये वेबसाइट आपके लिए कितनी ज़रूरी होने वाली है। तो दोस्तों इस वेबसाइट से आप हर तरीके का साउंड इफेक्ट प्ले कर सकते हैं। और प्ले करने के बाद आप अगर नीचे क्लिक करेंगे तो नीचे डाउनलोड का ऑप्शन भी आ रहा है, डाउनलोड MP3। और मैं आपको इसको डाउनलोड भी करके दिखा दे रहा हूँ। डाउनलोड, ऊपर आप देख सकते हैं डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है और फाइल डाउनलोडेड दिखा रहा है। तो दोस्तों ये वेबसाइट आपके बहुत ही काम की होने वाली है। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक कर देना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप गुरु टेक को फॉलो जरूर कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।